बेटा क्या खतरनाक आ रहा है ये। अरे जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ बड़ा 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 ओ भाई साहब ये आदमी ये मानो ये टीम सेट ये यार गए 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 ओ बेटा ओ
शिट। इस समय तबाही मच रही है पूरा ऊपर से। दिन दोपहरी धूप खिली हुई है, फिर भी ये तबाही मचाता हुआ इस समय। वो तो आवाज में क्या सोच रहा था कि इसमें आवाज कितनी खतरनाक आ रही, पहले मैंने सोचा कपड़े गिले, पैंट दे दो, कोई पैंट दे दो। जोर लगा के, जोर लगा के, शाबाश शाबाश शाबाश, आगे आगे, बहुत बढ़िया। इसका भाई आ गया। जिंदगी पूरा साफ ही सर। हाँ हाँ कहाँ लगे ये कलम नहीं, हमारा रिजर्व कोड 3-4 करना पड़ेगा। ये जैसे अरे ऐसे मत करना, धीरे धीरे करना। हो गया सेव करना, कुछ नहीं करना। इधर आ काउंटर, तुम भी एक टीम तैयार करो। ये थक जाएंगे तो फिर तुम सेकंड टीम जो है तैयार रहना। जब वो टीम थक जाएगा तो सेकंड चले चले पीछे पीछे भीड़ पीछे। बलभद्र विशाल की